कल तक बहुत धूप हो रहा था। आए क्या बोल रहे बात में सुंदर तरीका से डाल देगा अपना एम्प्टी बाइक से। एम्प्टी बाइक तो हेलो गाइस एंड वेलकम अगेन। नवदिन ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। और थंबनेल और टाइटल देख के तो आप लोग को मालूम चल ही जाता है, अभी बताने का ज़रूरी नहीं होता है। थंबनेल और टाइटल में तो डाल ही देते हैं, पर भी हम बता देते हैं। अभी हम जा रहे हैं न्यू दिल्ली में, क्योंकि मेरा बाइक का जो चेन है बहुत साउंड दे रहे है। एक दो बार पूछा था, पर वो उसका चेन का जो लॉक है वो ख़राब है कुछ बोल रहा था। फिर अलग गैरेज में ऐसे बोलता है कि चेन डायरेक्ट ख़राब हो गया। फिर अभी किसको मानूं, किसका बात मानेगा, किसका नहीं मानेगा, हम बोलता कंफ्यूज हो गया। एक न्यू दिल्ली में है हम जहाँ हमेशा बनाते हैं, उसमें जाके देखते हैं। अगर चेन लॉक ख़राब होने से अच्छा है, डायरेक्ट चेन ख़राब होने से तो बहुत खर्चा हो जाएगा। अभी तो दिखी है, पर आप लोगों को सुनाई नहीं दे रहा होगा, पर कैमरा में तो सुनाई दे रहा नहीं होगा, पर हमको सुनाई दे रहे, क्योंकि अप में उतने से, चढ़ाई में उतने से उसमें तो और ज़्यादा देते हैं। और आदमी गेरी बुकने से, अगर एक आदमी हम बुका है बोलने से, तब भी बहुत साउंड देते हैं। ठीक है, तो अभी उसमें जाके देखते हैं, पूछना पड़ेगा क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। कल तक बहुत धूप हो रहा था। आए क्या बोल रहे लगता है कल तक बहुत बारिश हो रहा था, उपाय नहीं, निकलने का जगह भी नहीं था। तो अभी आज धूप हो रही है। कितनी यही है वो गैरेज बाइक का। यहाँ में बहुत टाइट हो गया, अलग जगह में देखना पड़ेगा। बागे में देखना पड़ेगा, उसमें भी एक गैरेज था। रास्ता ऐसे खराब है ना। फिर यहाँ में भाई जो बोल रहे कि यहाँ में चेन लॉक ऑप्शन देता है नहीं, फिक्स हो क्या आता है कुछ बोल रहे। तो पता नहीं अभी कहाँ से साउंड दे रहे हैं। अभी हमको तो लगता है चेन जो मतलब ये हो गया, ज़्यादा गंदा का वजह से हो रहा है ना, कुछ अलग का वजह से हो रहा है। शायद लॉक नहीं मिलेगा लग रहा है। नहीं मिलने से चेन को टाइट करके ऑयल नॉर्मल जैसे करते हैं ऐसे ही करते हैं। यहाँ मैं पूछ के देखिए भाई, चेन लॉक मिलेगा यहाँ का? हाँ, चेन लॉक होता है क्या इसका? हाँ, भाई चेन लॉक है, चेन लॉक है। हाँ, चेन लॉक क्या करेगा? एम्प्टी का, एम्प्टी एमटी का नहीं है आगे में चेन लॉक मिलता है क्या? नया वाला एम्प्टी में चेन लॉक आता है क्या? नहीं आते ना, तो लगाना पड़ता है। नहीं, साउंड जो दे रहा है ना, थोड़ा देखो ना। नहीं, सिर्फ देखो, अभी ऐसे मालूम नहीं चलेगा, खोलने से मालूम चलेगा।
वो आगे में इसमें तो आपने दिखा फोन के में दिखा बात ऐसे चला के दिखा। आपको और कौन कहता या फिर ही नहीं होगा ना, फिर ही नहीं होगा, चेन टाइट करने का सिर्फ। इसलिए तो आगे में करा के आप चेक करा के देखिए, चला के देखने दीजिए हाँ तो कैसे चलता है? यहाँ भी नहीं हो रहा है। नीरजुली में मिल रहे हैं ना, ऑप्शन नहीं, भागे ही जाना पड़ेगा है, भागे डेमो की जा रहे हैं इतना दूर। और आप लोग, और जो आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। आप लोग सिर्फ देखता है, सब्सक्राइब करता नहीं है। 80% लोग देखता है सिर्फ, और 20% सिर्फ सब्सक्राइब किए। एनालिसिस में दिखाते हैं, तो आप लोग प्लीज़ जो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। ट्यूसडे मार्केट एंड थर्सडे मार्केट। ये चेन लॉक मिलेगा क्या? चेन लॉक मिलता है क्या इसका? बहुत साउंड दे रहा है, टाइट है ना, ये क्या है? इस पॉकेट खराब है क्या? आगे का तो पूरा बैन हो गया अभी। आगे का खराब हो गया। हाँ नहीं किया ना, नहीं होगा ना। अच्छा ऐसे होने से ये कर दो, सफा। हाँ ये वही है क्या, सफा करके सफा कर सकते हैं ना, लेकिन सफा करके ये कर देना, एक बार टाइट करके चेन वेल डाल देना अच्छा से। ये जितना टाइट करेगा बहुत साउंड दे रहा है ना। देगा। हाँ चेन इस बार दिखाया ना, हाँ चेन इसको वाले चेंज करना पड़ेगा इसको। हाँ चेन खराब हो गया तो ये हाँ ऑयल मार देगा समझ हाँ। हाँ ऑयल मार। टाइट जोती है क्या? ये जितना टाइट करेगा ना हाँ। और आवाज़ ज़्यादा होगा, तो इस पॉकेट डालने से हो जाएगा। लेकिन चेन तो लूज है ना, हाँ जितना टाइट करेगा इतना आवाज़ ज़्यादा होगा। इस पॉकेट का कितना करता था? 2000 से ज़्यादा था क्या? जितना पड़ेगा देख लेगा क्या? ये व्यू देख सकते हैं आप लोग, ये जगह में हमेशा व्यू ऐसे ही मज़ा होता ही है। मेरा लास्ट ब्लॉग में भी आप लोग देखा होगा, यही व्यू होता है। और अपडेट तो यही है कि अभी हमको चेन स्पॉकेट ही डालना पड़ेगा, क्योंकि ऑप्शन नहीं, मेरा चेन पूरा खराब हो गया। आगे का स्पॉकेट चौथाला वो भी पूरा खराब हो गया, तो अभी तो फ़िलहाल पैसा नहीं है, तो जब होगा तब डालेगा। अभी जैसे साउंड दे रहा है ऐसे चलाना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। बाद में सुंदर तरीक़ा से डाल देगा, और उसका भी आप लोगों को देखने ब्लॉग मिल जाएगा।
मौसम की देखो इशारे, कितनी हंसी है ये बातें, सदा यहाँ इसके दीवाने हैं। ओ या कितनी हंसी जिंदगी है ये। वाह, बहुत सुंदर लड़के की है। एहे रहा नहीं जाता। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ प्रैंक करेगा सोच रहे हैं। आप लोग को प्रैंक देखना है कि नहीं देखना है? अगर आप लोग को देखना है तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा ज़रूर, प्रैंक करूँ कि ना करूँ। देखो देखो देखो, मरेगा ये, मरने वाला था ये चपरी। KTM वाला को चपरी बोलते हैं ना, इसलिए हम भी बोल दिए। MT वाला को प्रो बोलते हैं, प्रो। केला तो गाइस, आज के लिए इतना ही, और वीडियो को यहाँ में ख़त्म करते हैं। और आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और मेरा फेसबुक में भी फॉलो कर देना। फेसबुक में अभी सिर्फ 1500 फॉलोअर्स चाहिए, नहीं 1400 चाहिए 5000 के लिए। और यूट्यूब में 200 ही चाहिए अभी सब्सक्राइबर 1K के लिए। तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करना, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, और शेयर करना मत भूलिएगा। और ये मेरा रास्ता खराब है, और मैं इस गंदे पानी के ऊपर चलते हुए, अरे कहना क्या चाहते हो? अपना MT बाइक से, MT बाइक